आप देख सकते हैं कालका एक्सप्रेस पार कर रही है और स्टेशन कोडरम से स्टेशन को क्रॉस कर रही है ट्रेन। मॉर्निंग में 7:30 बजे क्रॉस कर रही है, आप देख सकते हैं इस वीडियो में। और ये क्रॉस करते हुए दिखाई पड़ रहा होगा कालका एक्सप्रेस, जो रात में 1:30 बजे आती है, वो सुबह 7:15 बजे आई।